बहुत दयालु है। आप हमें अवश्य क्षमा करेंगे। क्षमा करें प्रभु, क्षमा करें। हे कामदेव, तुमने जो पाप किया है प्रभु ने उससे मेरी तपस्या स्वीकार कर ली है। नारायण नारायण नारायण। इसलिए मैं तुम्हें क्षमा करता हूँ। जाओ यहाँ से, चले जाओ। श्रीमन नारायण नारायण नारायण। कामदेव पर विजय प्राप्त करके भगवान नारद यह खबर इंद्र महाराज को बताने पहुंच रहे हैं। बड़ा ही मनमोहक दृश्य होगा। आप लोग सब व्यवस्था बनाए हैं, इसके लिए हम आपके आभारी हैं। अगले दृश्य में देखें, इंद्रदेव अपने दरबार में विराजमान रहते हैं। तभी नारद जी वहां पहुंचते हैं और पहुंचकर हेलो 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 उनसे इस प्रसंग को किस तरह कहते हैं। अरे के कर जिया प्रभु चुनरिया बात है, पर मुनि श्रेष्ठ यह बात भगवान शिव से मत कहना प्रभु, मत कहना।
दृश्य पर